ये आवाज कैसी? गोवा की फिश तो नहीं इसमें? मैं नहीं बताऊंगा। आज हमारे साथ में है इंडिया के बहुत ही अच्छे और ग्रेट टैटू आर्टिस्ट, और आप गोवा में सिचुएटेड हैं और पिछले करीब 6 से 8 साल से आप टैटू बना रहे हैं। और आज हमें मौका मिला है इनकी बॉडी के साथ में कुछ एडजस्टमेंट्स करने का, और साथ के साथ में जो ये आजकल का फैसिनेटिंग वर्ल्ड है जहाँ पर टैटूज की इतनी डिमांड है। मुझे मेरे दोस्त बता रहे हैं कि जब कोई इच्छा पूरी नहीं हो पाती या कोई मन में इच्छा है उसको टैटूज के थ्रू आजकल दिखाने का प्रचलन बढ़ रहा है। तो मैंने कहा कि क्यों ना मौका हम भी बुने, एडजस्टमेंट तो करेंगे ही साथ में। आज आप मेरे लिए भी एक टैटू बनाएंगे, तो आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। लेट्स गेट स्टार्टेड। इंटरलॉक योर बोथ। अच्छा ठीक है, हैंड्स ऊपर देखें, ऊपर देखें। फाइन। हाउ वाज दैट? मजा आया। रिलैक्सिंग सम। Relax. खाते पीते नहीं होंगे कुछ? ये आवाज कैसी? गोवा की फिश तो नहीं इसमें? काफी बहुत पोर्चुगीज प्लस बहुत अंदर दबाई। दबाओ अंदर। हाँ बस सब इंडियन स्टाइल। Now how are you feeling? I'm feeling much better, much lighter. I feel, yeah. और अगर 12 घंटे के बाद फ्री कायरोप्रैक्टिक का सेशन हो जाए तो उसके बाद और कितनी देर काम कर सकते हो? एक्चुअली जब अब मैंने फर्स्ट टाइम करवाया, लेकिन मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मैं और कर रहा हूँ कि ये रिलैक्सिंग तो फील होता ही है, और एनर्जी एक एनर्जी नो एक रिस्टोर हो जाता है, ठीक है। और मेरे शायद मैं जब भी 8 घंटा काम करूँगा और शायद मैं और 2-3 घंटा और शायद मैं और एक्स्ट्रा काम कर सकता। आपकी वर्क एफिशिएंसी बढ़ जाए। हाँ बराबर। एक्चुअली जहाँ पे 8 घंटा काम कर सकता था वहाँ मैं 10 घंटा 12 घंटे कर सकता हूँ। मतलब एक थोड़ा सा एक बूस्ट हो जाता है बॉडी।